हेलो फ्रेंड, राधे राधे। कैसे आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ अच्छे होंगे और मैं भी अच्छी हूँ। तो ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिनको नहीं पता है कि साउंड इफेक्ट कहाँ से डाउनलोड किए जाते हैं। और जैसे आप लोगों ने देखा होगा, जैसे कॉमेडी वाला साउंड इफेक्ट होता है और एक घूसा मारने वाला साउंड इफेक्ट होता है, एक थप्पड़ मारने वाला साउंड इफेक्ट होता है और हंसने वाला साउंड इफेक्ट होता है। तो किस तरीके से इस साउंड इफेक्ट को डाउनलोड किया जाता है, आज मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ। आप लोग बने रहिए हमारे वीडियो में और देखते रहिए किस तरीके से हम अपने साउंड इफेक्ट को कौन सी ऐप से डाउनलोड करते हैं। तो आप लोगों को पूरा वीडियो देखना है लास्ट तक। ऐसा नहीं है कि आप थोड़ा सा देखें और भाग जाओ। भागना नहीं है, आपको फुल वीडियो देखना है, तभी आप लोगों को समझ में आएगा कि हम अपना साउंड इफेक्ट किस तरीके से और कहाँ से डाउनलोड करते हैं। अगर आप देखोगे नहीं, स्किप करके देखोगे, तो हो सकता है कोई सी ज़रूरी सी बात हो वो निकल जाए और आप लोगों की समझ में ना आए। फिर आप लोग बस पछताओगे बैठ के कि क्या कुछ भी नहीं था। ऐसा नहीं है, आप लोगों को आराम से अपनी वीडियो को फुल वॉच करना है और देखना है किस तरीके से हमने साउंड इफेक्ट को डाउनलोड किया है, कौन सी ऐप से डाउनलोड किया है। तो चलिए आज मैं आप लोगों को ये सब कुछ सिखाने वाली हूँ। हंसी वाला म्यूजिक साउंड इफेक्ट कैसे लगाते हैं, थप्पड़ वाला कैसे लगाते हैं, घुसा वाला कैसे लगाते हैं, जो भी आपको अच्छा लगे। उसमें बहुत सारे साउंड इफेक्ट होते हैं। जिस तरीके का आपका वीडियो है आप उसी तरीके का आप उसमें साउंड इफेक्ट लगा सकते हैं। फनी, कॉमेडी, जो भी है आपका, आप उसमें से साउंड इफेक्ट लगा सकते हैं। तो चलिए मैं आप लोगों को अपने मोबाइल की स्क्रीन पर लेकर के चल रही हूँ। आपको सबसे पहले जाना है, जहाँ भी जाना है आप मेरे साथ रहिए और देखते रहिए। मैं आप लोगों को दिखाती हूँ किस तरीके से मैं अपने वीडियो में साउंड इफेक्ट को लगाती हूँ। चलिए अब मैं आ गई हूँ अपने मोबाइल की स्क्रीन पर और आपको सबसे पहले क्या करना है, आपको जाना है प्ले स्टोर पर। मैं आ गई हूँ प्ले स्टोर पर और आपको यहाँ पे सर्च वाला नीचे मिल जाएगा। इस पे जाके आपको सर्च करना है निजेरिया कॉमेडी साउंड इफेक्ट। चलो मैं अभी इस पे डाल के दिखा रही हूँ आपको। निजेरिया, इस पे आ गया निजेरिया, ये पहले नंबर पे आ गया है निजेरिया कॉमेडी साउंड इफेक्ट। आपको इस पे क्लिक करना है। मेरे पे ये पहले से खुला हुआ है इसलिए खुल गया। आप लोगों के पे नहीं आ रहा होगा तो आपको इंस्टॉल कर लेना है और फिर उसको ओपन कर लेना है इस तरीके से। और इधर देख लीजिए आपको बहुत सारे इफ़ेक्ट इस पे मिल गए हैं। आपको पहले आपको मैं सुना दे रही हूँ, आपको पहला वाला चला के प्ले पे। ये दूसरा वाला, ये तीसरा वाला। भी चाहिए आपको। बहुत सारे इफेक्ट इस पे मिलेंगे आपको। ये थप्पड़ वाला है। इस तरीके से अपना चला के देख लीजिए। और इधर ही ये डाउनलोड के लिए लिखा है, इस पर आप क्लिक करोगे। मेरे पास ऑलरेडी डाउनलोड हैं तो मैं नहीं कर रही हूँ दोबारा से। आप लोग इस पर डाउनलोड करेंगे तो आपको इधर से डाउनलोड हो जाएंगे। इस तरीके से यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे मैंने ये वाला दिखा रही हूँ, देखें। देख रही है पहले तो मैं जो मुझे चाहिए कोई जो भी आपकी फ़ाइल बनी होगी, फ़ाइल तो सबके मोबाइल में होती है। मैंने बहुत सारे डाउनलोड करके रखे हैं।
आप जिस भी ऐप से आप इसको एडिट करना चाहें उससे कर लीजिए। मैं तो काइन मास्टर नहीं चलाती, मैं तो VN ऐप चलाती हूँ। VN ऐप से करती हूँ मैं। आपको अपनी फाइल पर आ जाना है। फाइल में आप देख लीजिए, आपने जो भी डाउनलोड किया होगा वो सब आ जाएंगे आपके में। Oh, no, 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 no. Oh, no.